मैं गंगा हूँ, जीवनदायिनी हूँ। मुझे भगवान शंकर ने अपनी जटा में संभाला, मुझे भागीरथ ने लोक कल्याण के लिए धरती पर बुलाया। मैं भागीरथी हूँ, मेरी एक एक बूंद में अमृत है। तुम मेरा आचमन करते हो, माथे चढ़ाते हो, मेरे दर्शन मात्र से तुम प्रफुल्लित और पल्लवित होते हो। तुमने तो मुझे देवी का दर्जा दिया है, मुझ में स्नान कर तुम अपनी सब पापों से मुक्ति पाते। मैं हिमालय में गंगोत्री से निकलती हूँ, निर्मल शीतल और पावन हरिद्वार, इलाहाबाद और शिव की नगरी काशी होते हुए मैं बंगाल की खाड़ी में विसर्जित होती हूँ। तुम्हारा जीवन मुझसे है और मृत्यु के बाद तुम्हारी अस्थियों को अपने आंचल में समेट कर रखती हूँ। माँ हूँ ना, अपनी संतान से एक पल भी दूर कैसे रह सकती हूँ। मैं तुम्हारे धर्म में हूँ, मैं तुम्हारे कर्म में हूँ, मैं गंगा हूँ। पर फिर मैं सोचती हूँ, आखिर जिस संतान के लिए मेरा पूरा जीवन समर्पित है वो अपनी माँ को कैसे भूल सकता है। जब मैं हिमालय की गोद से निकलती हूँ तो मैं निर्मल और पावन रहती हूँ, मगर अपनी जीवन दायिनी यात्रा के अंत तक मैं गंदे पानी के अलावा कुछ भी नहीं रहती। मेरा जन्म जो वरदान था, अंत तक वो मुझे अभिशाप लगने लगता है। तुमने हर तरह से मुझे दूषित किया है, घरों की गंदगी सीवेज तुमने मुझे दिया, बड़े बड़े कारखानों की खतरनाक चीजें मुझ में डाली। ये सब मेरे कोमल शरीर को खनोच खनोच कर मुझे लहूलुहान करते हैं। मेरे शरीर पर अनगिनत घाव हैं, ये तुम्हें दिखाई नहीं देता। मुझे बहुत दर्द होता है, मैं तड़पती हूँ, कराहती हूँ, मगर मेरी ये चीख पुकार कोई नहीं सुनता। मगर फिर भी मैं तुम्हें श्राप नहीं देती, माँ हूँ ना, और माता को माता तो नहीं होती। हाँ, कुछ देर रो लेती हूँ, फिर सारा दर्द अपने सीने में दबाए सिसकियाँ लेते मैं अपनी यात्रा पर चल देती हूँ। जब ये दर्द मैं सह नहीं पाऊंगी तो एक दिन मैं स्वर्ग से आई थी, फिर एक दिन वापस चली जाऊंगी। अपने बच्चों से बस मेरी एक प्रार्थना है, मैं निर्मल थी, मुझे निर्मल रहने दो। मैं अविरल थी, मुझे अविरल रहने दो। मुझे बहने दो, मेरा जीवन खतरे में है, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो।